बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू माय चैनल कैटल एडिट्स। दोस्तों, आज डेल्फा एक्सपो कराची का दूसरा दिन है और इस टाइम पे हम लोग एक्सपो सेंटर आ चुके हैं। चलते हैं, देखते हैं अंदर दोबारा आपको। आज ये देखें माशाल्लाह कुछ पीपी कैटल की कलेक्शन। इनके पास माशाल्लाह एक से बढ़ के एक नस्ली बच्चियाँ हैं। वैसे देख रहे हैं आप लोग ये वीडियो में, ये बच्चियाँ है बहुत खूबसूरत, ये भी बहुत खूबसूरत है माशाल्लाह। और ये पीपी कैटल के वॉलंटियर्स अंदर काम कर रहे हैं, खिदमत हो रही है भाई इनकी, ज़बरदस्त माशाल्लाह। अब थोड़ा सा इनको फ्रंट से दिखाते हैं आपको। ये वही पीपी कैटल के जानवर हैं, ठीक है। इनको मैं कुछ फ्रंट से भी इनके जानवर दिखा रहा हूँ, मजीद जानवर जो हैं इनके। माशाल्लाह सारी बच्चियाँ हैं इनके पास जो इस तरफ बनी हुई हैं। अच्छा, ये देखें माशाल्लाह कुछ मानी कैटल के जानवर हैं, ये दिखा रहा हूँ आपको। देखें माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त। इनके वॉलंटियर यहाँ पर काम कर रहे हैं अभी इस टाइम पे ना, सफाई चल रही है। देखें माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त जानवर हैं इनके भी, मानी कैटल वालों के। वो ब्राउन बच्चे देखें माशाल्लाह दोनों आप, और ये इसकी तो क्या बात है, ज़बरदस्त। ये सब देखें माशाल्लाह मानी कैटल के जानवर हैं। इनको मैं फ्रंट से दिखा रहा हूँ आपको। देखिए माशाल्लाह ब्राउन में है, क्रॉस ब्रीड है माशाल्लाह। सब एक से बढ़ के एक वज़ीन जानवर है इनके पास भी माशाल्लाह। आपको वीडियो में शायद इतना अंदाज़ा ना हो जो हमें रियल लाइफ से देखने में अंदाज़ा हो रहा है इनको। माशाल्लाह बहुत बड़े जानवर हैं, बहुत वज़नी हैं। ये देखें माशाल्लाह वाइट में एक नुकरे में है थोड़ा ये, लेकिन ये आँख आप इसकी देख सकते हैं, थोड़ा जैसे कहते हैं ना खजला टाइप की आँख, उस टाइप की आँख है इसकी। ये मुँह उस तरफ किया हुआ है, अगर इधर करता है तो मैं आपको दिखाता हूँ दोबारा। ये देखें माशाल्लाह इसका खजलापन, देखें माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त बच्चा है। इसके बराबर में देख लेता हूँ, ये डिज़नी कैटल है इसके बराबर में, देख सकते हैं आप इनके बच्चे। ये देखें माशाल्लाह डिज़नी कैटल का ये साहिवाल में बच्चा है, बहुत ज़बरदस्त की खिदमत हो रही है, देखें आप लोग। और ये भी साहिवाल में है, क्रॉस बच्चा है माशाल्लाह। इनकी भी कलेक्शन बहुत ज़बरदस्त। देखें इनको, ये डिज़नी कैटल वाले जो हैं, ये बच्चा थोड़ा मारने वाला है, खूबार हो रहा है। ये भी डिज़नी कैटल का एक ऑस्ट्रेलियन ब्रीड में है माशाल्लाह। ये भी बहुत बड़ा बच्चा है, बहुत वज़नी है माशाल्लाह, खूबसूरत भी है। देखें आप, ये नुकरे वाली नाक में है, पिंक नोज़ जिसे कहते हैं ना। ये माशाल्लाह ये कुछ ES कैटल की कलेक्शन है। अच्छा, वॉइस का बहुत इशू है यहाँ पे एक्सपो सेंटर में, असल में शोर बहुत ज़्यादा है पीछे की साइड पे ना, जिसकी वजह से इतनी ख़ास वॉइस में बड़ी डिस्टॉर्शन वगैरह भी आ रही होगी, हो सकता है कुछ क्लियर भी ना आई हो। देखें माशाल्लाह ये खिदमत हो रही है इसकी, इनके वॉलंटियर लगे पड़े हुए हैं इसके अंदर माशाल्लाह, ज़बरदस्त भाई। ये इनका मेरे ख्याल में हैवी वेट बुल है सबसे, या बल्कि वो कॉर्नर वाला जो है वो इससे ज़्यादा बड़ा है माशाल्लाह। शायद मैंने उसको कल कवर किया था वीडियो में, ठीक है भाई। देखिए माशाल्लाह कुछ हस्टैंड कैटल के कलेक्शन में आपको दिखा रहा हूँ, ज़बरदस्त बच्चे हैं दोनों माशाल्लाह। इस तरफ आ जाएंगे तो ये गेना है, गेने में जैसा आप लोग देख रहे हैं ये इनका दूसरा गेना है माशाल्लाह भाई। हस्टैंड कैटल ज़बरदस्त है, इनके भी जानवर यहाँ पे मौजूद हैं, ठीक है। और ये कुछ फेयर ऑर्गेनिक कैटल के जानवर हैं माशाल्लाह, ज़बरदस्त। ये देखें कि साहिवाल में भूरा बच्चा है, जिसे साहिवाल में ब्राउन नुकरा जिसे कहते हैं ना, वो है। एक
कुछ एक भूरे कलर में है और ये भूरा नुकरा है। ठीक है माशाल्लाह। ये फेयर ऑर्गेनिक कैटल के की कलेक्शन है, ये मैंने आपको इस टाइम पे दिखाई है। देखें कुछ सूरती कैटल की गोट में कलेक्शन है बकरों में। ये ब्लैक है कोई, बाकी कुछ अंदर भी बैठे हुए हैं। आमूरी है, क्रॉस है, टाबरे और सब माशाल्लाह ग्रोथ वाले आइटम हैं। ये देखें टेडी बैठा हुआ है बीच में, ये काबरा है क्रॉस में। उस तरफ देखें कुछ गुलाबी वगैरह भी हैं। यहाँ पे कुछ मेंढे मौजूद हैं जिनको चक्की वाला मेंढा कहते हैं ना, उस टाइप के। ये देखें जैसे कुछ उस तरफ भी बैठे हुए खड़ा हुआ है। अब इधर से देखेंगे तो ये सूरती कैटल के जो मेन जानवर हैं यहाँ शुरू से वो शुरू हो जाते हैं। ये देखें खूबसूरत बच्चियाँ बैठी हुई है। ये खजले प्रिंट में है। ये देखें माशाल्लाह एक और खूबसूरत प्रिंट में बच्चा है। ये ब्लड सूरती वालों की, और इसके बराबर में आप देखें तो ये एक पांडा प्रिंट है, नुकरी में है, थोड़ी गुलाबी। देखें मैं आपको इस गुलाबी को फ्रंट से दिखा रहा हूँ। इसके बराबर में ब्लैक एक और, ये भी आधी आधी समझ लें कि गुलाबी में ही आ रही है। ये साहिवाल प्रिंट में बैठा हुआ है, खड़ा कर रहे हैं। बच्चे हैं माशाल्लाह, ये भी ज़बरदस्त भाई माशाल्लाह, बहुत ज़बरदस्त माशाल्लाह। और इसके साथ ये कुछ और कलेक्शन है। स्टाफ इनका मेहनत कर रहे हैं इसके ऊपर, भाई लगे हुए हैं माशाल्लाह, खिदमत हो रही है इनकी जानवरों की यहाँ पे भी। ये सब सूरती कैटल का ही कलेक्शन है। उस तरफ तक जा रहा है, आगे तक मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ आपको। इनका स्टाफ लगा हुआ है, देखें सफाई हो रही है जानवरों की। देखें कुछ और जानवर देखें माशाल्लाह, ये अबलक में है, ज़बरदस्त घोंसला है माशाल्लाह। कहते हैं ना जायंट बुल है ये तक्का सूरती का। तरफ देखें वो भी इससे बढ़ गई है। ये देखें कुछ और देखें माशाल्लाह, ये भी सूरती कैटल का है, बहुत बड़ा बच्चा है माशाल्लाह, ये भी वज़नी। माशाल्लाह इसकी भी हाइट चेक करें आप लोग, ज़बरदस्त माशाल्लाह। ये भी सब सूरती कैटल का ही कलेक्शन है। ये तकरीबन लास्ट ही हो रहा है, ये लास्ट बछड़ा बना हुआ है सूरती का, सूरती कैटल। ये देखें कुछ माशाल्लाह जांगड़ा कैटल, देखें आप जांगड़ा कैटल के जानवर हैं, बकरे हैं माशाल्लाह, देख सकते हैं आप लोग। वो टेडी देखें सामने वाला माशाल्लाह, ग्रोथ चेक करें हम उसकी, और ज़बरदस्त भाई माशाल्लाह। ये कुछ बैठे हुए हैं, ये कुछ और देखें। ये एक बकरा आप गुलाबी में देखें माशाल्लाह, इसकी हाइट वगैरह भी बहुत ज़बरदस्त है और वज़नी बकरा है माशाल्लाह, बहुत गुलाबी में जानला कहते हैं। ठीक है, और इसके साथ का मेरे ख्याल में जोड़ीदार जो है उस तरह बैठा हुआ है। मेरी जो वाली वगैरह कर रहे हैं सब बकरे तकरीबन। और इस तरफ देखें, ये माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त। तो थोड़ा और अंदर देखा, ये और कुछ जांगड़ा कैटल के हैं देखें सब, और एक छोटा सा बच्चा भी मौजूद है यहाँ पे स्क्रीन के सेटअप पर। ठीक है माशाल्लाह। ये अगर हम थोड़ा सा आगे की तरफ आ जाते हैं तो ये
अदमानी कैटल है। देखें माशाल्लाह इनके गोट फार्म है, ये अदमानी गोट फार्म है। इनके पास भी माशाल्लाह बकरों में एक से बढ़ के एक कलेक्शन मौजूद है। ये देखें ये पासे वाला है, इस तरफ भी कुछ बैठे में गुलाबी वगैरह माशाल्लाह ज़बरदस्त, सब यूनिक ब्रीड है और नायाब नस्ल के बकरे हैं सारे माशाल्लाह ज़बरदस्त। और इनकी ग्रोथ वगैरह खिलाई पिलाई भी आप देख सकते हैं। ये देखें ये फ़ाइन कैटल की कलेक्शन है। तकरीबन कल मैंने इनकी आधी से ज़्यादा कलेक्शन आपको दिखा दी थी। मे भी शायद ये 2 ही बछड़े रह गए थे जो इस तरफ खड़े हुए हैं फ़ाइन कैटल के। ये माशाल्लाह ये देखें इसके